कल की फिक्र में आज का ये मुस्कुराना न छोड़ दे, मंजिल की धुन में रास्तों का साथ निभाना न छोड़ दे। हौसलों के तरकश में अभी कई तीर बाकी हैं, किस्मत की लकीरों में अभी तस्वीर बाकी हैं। उड़ान ऐसी भरो कि आसमां भी सर झुका दे, तेरा वजूद जमाने को जीने का सलीका सिखा दे। कैसी लगी आपको ये नज़्म? ये तो उड़ा करती है, मगर मज़ा तब है जब तू खुद अपना रुख मुड़े। लिखा है जो हाथों में वो तो बस एक लकीर है, मगर जो तू खुद लिखे वही तेरी असली तस्वीर है। भीड़ का हिस्सा बनकर तो हर कोई चलता है यहाँ, तू वो बन जिसकी आहट से रास्ता भी संवर जाए। कठिन है डगर तो क्या, पैर थमेंगे नहीं तेरे, जज्बा जो साथ हो तो हर अंधेरा निखर जाए। तेरी भी तेरी पहचान बनेगी, तेरी खामोशी ही कल एक नया इतिहास रचेगी। मत पूछ कि साहिल कहाँ है, अभी तो लहरों से लड़ना है। तुझे रुकना नहीं है कहीं, तुझे बस आगे ही बढ़ना है। क्या आप चाहें जरा और जोर लगाए, हमें रुकने की आदत नहीं, मुसाफिर पुराने हैं। ये मंजिलें तो बस एक बहाना है रुकने का, हमें तो हर मोड़ पर नए ख्वाब बुनने और सजाने हैं। मत तोलो अपनी उड़ान को परिंदों के तराजू में, तेरा आसमान अलग है और तेरे परों में जान अलग है। जो भीड़ में खो गए वो आईना क्या देखेंगे, तेरी पहचान जुदा है और तेरी ये मुस्कान अलग है। जरा ठहरो, जरा समझो, ये वक्त भी तुम्हारा है। न हार का खौफ रखो, न जीत का गुमान हो। तुम वो शमा बनो जो खुद जलकर राह दिखाए, ताकि कल जब नाम लिया जाए तो तुम एक मिसाल बनो। फितरत का आईना, जहां न शोर है शहर का न वक्त की पाबंदी है, वहां कुदरत ने अपनी ही एक दुनिया संवारी है। ये बहता पानी पत्थरों से जो गुफ्तगू करता है, शायद सदियों से ये सुना रहा कोई कहानी पुरानी है। ऊंचे पहाड़ों की वो चोटियां जो बादलों को छूती हैं, जैसे झुककर जमी के कानों में कुछ कहती सुनती हैं। वहां सर्द हवाओं का वो झोंका जब चेहरे को सहलाए तो रूह की सारी थकान एक पल में ही मिट जाए। परिंदों की वो चहचहाहट जो भोर में गूंजती है, जैसे सूरज के आने की खबर वो ही लाती है। पत्तों की वो सरसराहट, पेड़ों का वो झूमना सिखाता है हमें भी बस बेफिक्री में घूमना। न कोई यहाँ छोटा है न किसी का कद बड़ा है, हर छोटा सा तिनका भी अपनी शान में खड़ा है। फूलों की वो महक जो बिना मांगे मिल जाती है, हवा के साथ मिलकर दूर तक निकल जाती है। रात को जब ये अंबर सितारों से सज जाता है तो खामोशी का अपना ही एक राग बज जाता है। चांद की वो चांदनी जब दरिया में उतरती है, कुदरत की ये खूबसूरती रूह में घर करती है। इंसान ने तो दीवारों में खुद को कैद कर लिया, वरना ये सारा आलम ही तेरा अपना घर ही था। जरा ठहर के देखो तो ये मिट्टी क्या सिखाती है, कि अंत में ये गोदी ही सबको चैन से सुलाती है। बदला मिट्टी ने एक लंबी सांस ली और आसमां का रंग ढला। दूर कहीं क्षितिज पर देखो, वो काली घटाएं छाई हैं, जैसे सदियों की प्यासी धरती के लिए खुशियां ले आई हैं। थोड़ा रुककर शब्दों को लय में बढ़ाएं। वो पहली बूंद जब गिरी, सूखी जमीन के सीने पर एक सोंधी सी महक उठी, जैसे इत्र छिड़का हो घर घर। पत्तों ने सिर उठाया, पेड़ों ने अंगड़ाई ली है, शायद कुदरत ने आज अपनी सबसे हसीन जुदाई पी है। अब आवाज में थोड़ी रफ्तार और उत्साह लाएं। टप टप झमझम बजने लगा कुदरत का साज है। ये बारिश नहीं, ये तो रूह की छिपी हुई आवाज है। खिड़की के शीशों पर गिरती वो पानी की लकीरें धुंधला सा कर देती हैं यादों की पुरानी तस्वीरें। यहां स्वर को थोड़ा खींचकर और गहरा करें। वो गलियों का शोर, वो बच्चों की कागज वाली नाव, भीगते हुए रास्तों पर वो नंगे पैरों का चाव। चाय की वो प्याली और पकोड़ों की वो सौंधी खुशबू, अजीब सा जादू है इस मौसम में, खो जाते हैं मैं और तू। आवाज को थोड़ा गंभीर और दार्शनिक करें। पहाड़ों की चोटियों से जब झरने बनकर बहते हैं तो ऐसा लगता है पत्थर भी कुछ अपनी जुबानी कहते हैं। नदियां उफान पर हैं, दरिया अपनी हदें भूल गया, जैसे बरसों का कोई बोझ आज पानी में धुल गया। अंतिम पंक्तियां धीमी और सुकून भरी। रात भर जब छतों पर ये रिमझिम का पहरा होता है, सुकून का हर लम्हा फिर और भी गहरा होता है। ये बारिश सिर्फ पानी नहीं, ये तो एक एहसास है जो दूर रहकर भी बताता है कि कोई बहुत पास है। इसे पढ़ने का सलीका, टिप्स टू रीड। 1. उतार चढ़ाव मॉड्यूलेशन। जब पहली बूंद की बात आए तो आवाज को नरम रखें। जब नदियों के उफान की बात हो तो आवाज में थोड़ा जोर लाएं। 2. ठहराव पॉजेज। हर पैराग्राफ के बाद कम से कम 2 सेकंड का गैप लें, ताकि सुनने वाले को उस मंजर का एहसास हो सके। 3. एहसास इमोशन। सौंधी महक और कागज की नाव जैसे शब्दों को बोलते समय चेहरे पर एक हल्की मुस्कान रखें। इससे पढ़ने का अंदाज अपने आप बदल जाएगा।